ब्रेकिंग न्यूज, चलती मालगाड़ी पर युवकों ने किया स्टंट। चलती ट्रेन से नहर में कूद रहे स्टंटबाज, जान जोखिम में डालकर चलती मालगाड़ी से स्टंट। एनटीपीसी प्लांट में जा रही मालगाड़ी पर स्टंट कर रहे वीडियो वायरल होने पर जांच में जुटी पुलिस। जांचा स्थित एनटीपीसी प्लांट के पास का मामला। देखते रहिए कलयुग टाइम न्यूज नेटवर्क की खास खबरें।